morning students, today we are starting revision work in maths for SA1. First we will write before, between and after numbers. How you have to write, you have to practice this way for exam. Okay, आपको इस तरह से एग्जाम के लिए प्रैक्टिस करना है. ये रिवीजन वर्क है. बिफोर नंबर्स, बिफोर नंबर्स में जो नंबर दिया गया है उसके पहले का नंबर है, लिखना है आपको 1010. तो 1010 के पहले क्या आएगा आपको याद करके लिखना है. जस्ट बिफोर 1010 कम्स 9. बिफोर 1414, 1414 के आगे आएगा 1313. Then before 22, 2222, so before it number comes 2121. And before 3636, the number comes 3535. Then before 4545, 4545 के आगे आएगा 4444. 1818 comes 1917. Then before 2727 comes, कौन सा नंबर आएगा 2626. And before 5040, the number comes 4949. Okay, so these are the before numbers and after numbers. Then we'll practice after numbers. 1 to 12, 1 to 12 के बाद क्या आएगा नंबर लाइन में 1313. Then 1616 comes 1717. Then 2424, the number comes 2525. Then after 3838, number comes 3939. After 4040, the number comes 4141. And 2929 के बाद 3030. Then 4242, 4242 के बाद 4343, 3939 के बाद 4040. Okay, so this way you have to practice the after numbers. The numbers will be given from 1 to 50. So you have to practice the before, after and between numbers between 1 to 50. You see, I have given between numbers. 12 is given, 14 is given. We have to write the between numbers. So after 12, what comes after 12 and before 14? That is 1, 3, 13. Then after 20 and before 22 comes 2, 1, 21. And after 8, before 10 comes 9. 8 ke baad 9 aata na. 3, 5, 35 and 3, 7, 37. So between number will be the number after 35. So that is 3, 6, 36. Here 18 and 20 is given. We have to write the number between. So 1818 ke baad aata hai 1919, 2929 and 3131. So before number of 3131 and after number of 2929. 2929 ke baad aata hai 3030. 3030 and 3131. So 30 is the between number. 3838, 3838 के बाद आता है 3939. Then and comes 4040 and before, then after 4444 comes 4545 and the next number is 4646. So this way we have practiced before, after and between numbers. Now see what we are going to do. Horizontally we have to add the numbers. So this is addition horizontally. Okay, 3 plus 1, मैंने आपको पहले भी बताया था कि कोई भी नंबर के साथ अगर आप 1 ऐड करते हो तो उसका नेक्स्ट नंबर आता है. तो 3 plus 1 उसमें ऐड करेंगे तो क्या आएगा 4. 5 plus 1 यानी उसका नेक्स्ट नंबर क्या आएगा 6. 8 plus 0 यानी 0 का कोई वैल्यू नहीं है. तो 8 plus 0 इज़ द सेम नंबर 8. देन 2 plus 0, 2 plus 0 अगेन कम्स 2. 9 plus 0, 0 का कोई वैल्यू नहीं है इसलिए 9. 1 plus 1, 1 plus 1, 1 के बाद कौन सा नेक्स्ट नंबर है, दैट इज़ 2.
ये हो गया आपका हॉरिजॉन्टली एडिशन। सो इस तरह से आपको हॉरिजॉन्टल एडिशन भी प्रैक्टिस करना है। देन विल प्रैक्टिस वर्टिकली एडिशन वर्टिकली। ओके, 2 + 3 मैंने पहले आपको एडिशन करवाते वक्त करवाया था, आप या तो लाइन्स ड्रॉ करोगे या डॉट्स ड्रॉ करोगे। 2 + 3 पहले 2 dots 2 के बाजू में, 3 dots 3 के बाजू में। सो व्हाट इज़ द नंबर वी हैव टू काउंट ऑल टुगेदर, हमें सबको साथ में काउंटिंग करना है, 1, 2, 3, 4 and 5। सो 2 + 3 is 5। 2 + 5 अगेन ड्रॉ द डॉट्स, देन 2 के बाजू में 2 dots और 5 के बाजू में 5 dots हो गए। सो नाउ काउंट ऑल टुगेदर, सबको एक साथ काउंट करेंगे तो 1, 2, 3, 4, 5, 6 and 7। 2 + 5 is 7। देन 3 + 4 1, 2 and 3 1, 2, 3, 4 यू कैन काउंट दिस विथ फिंगर्स ऑल्सो, आप फिंगर से भी काउंटिंग कर सकते हैं। 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 सो 3 + 4 is 7। देन हियर इट इज 7 + 3 वी हैव टू ड्रॉ 7 dots फर्स्ट, 1, 2, 3, 4, 5, 6 and 7 एंड 1, 2 and 3 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 and 10 सो 7 + 3 is 10। देन 3 + 3 3 + 3 वी विल काउंट 1, 2, 3 1, 2, 3 सो जस्ट सी हियर हाउ मेनी डॉट्स आर हियर आई हैव ड्रॉन हियर 1, 2 and 3 अगेन 1, 2 and 3 3 + 3 is total 6 dots हाउ मेनी डॉट्स यू जस्ट काउंट इट 3 + 3 is 6 dots देन 4 + 1 जस्ट सी हियर 1, 2, 3, 4 and 1 4 + 1 आई हैड ऑलरेडी टोल्ड यू विद इफ वी एड एनी विथ एनी नंबर वी एड 1 द नंबर will be the next number of the, see here again I am telling you 4 + 1 will be 5. If you want to count with dots you can count it, but the number which we add with 1 comes the next number of the, sorry 4 + 1 1, 2, 3, 4 then 1, कोई भी नंबर के साथ जब 1 ऐड करते हैं तो उसका नेक्स्ट नंबर आता है। तो यहाँ पे 4 + 1 5 मैंने डॉट्स भी किए, आप ऐसे भी लिख सकते हो 8 + 2 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 and 8 दिस इज 1 and 2 सो हाउ मेनी डॉट्स विल बी हियर वी विल काउंट टुगेदर 8 and 2 9 10 सो इट इज 10 8 + 2 is 10 देन नेक्स्ट 6 + 1 6 + 1 will be 7 Next number of 6 is 7 When we add 1 to any number, then answer will be next number of it. Okay? So 6 + 1 is 7 Then subtract horizontally. Horizontally, how we have subtract? How we will subtract? Subtract means take away. हम minus करना है. Subtraction का साइन क्या है? माइनस, 8 - 8 अगर 8 लाइंस करेंगे, मैंने एक खाली एग्जांपल दिखा रही हूँ, 8 - 8 कोई भी नंबर के साथ सेम नंबर ऐड करोगे तो आंसर 0 ही होगा, फिर भी मैं एग्जांपल के लिए दिखा रही हूँ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 सो 8 - 8 यू हैव टू कट ऑल द 8 लाइंस देन द आंसर विल बी 0 कुछ भी बचता नहीं है 3 - 0 3 - 0 में क्या करेंगे 3 0 में 0 का कोई वैल्यू नहीं है सो 3 - 0 is 3 सेम नंबर ही आता है 5 - 0 5 - 1 5 - 1 सब्सट्रैक्शन में कोई भी नंबर के साथ अगर आप 1 माइनस करते हो तो उसका बिफोर नंबर आता है तो 5 के पहले क्या आएगा 4 मैं देखो एग्जांपल में भी करके दिखा रही हूँ लाइन से 5 लाइन्स किया उसमें से 1 कट किया तो 1, 2, 3 and 4 सो द आंसर इज 4 सो आ गया ना उसका बिफोर नंबर 5 - 5 द सेम नंबर वी कट फ्रॉम द सेम लाइन्स इट विल बी द आंसर विल बी 0 6 - 0 0 का कोई वैल्यू नहीं है तो सेम नंबर आएगा 6
9 माइनस 1, पहले मैंने यहाँ पे दिखाया था कोई भी नंबर के साथ हम माइनस 1 करेंगे तो उसका बिफोर 9, 9 के पहले क्या आता है 8, सो द आंसर विल बी 8, 8 माइनस 7, यहाँ पे देखो क्या करना है हमें, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 एंड 8, 8 में से हमें कितनी लाइंस कट करनी है, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6 एंड 7, तो कितनी लाइन बची, 1, 8 माइनस 7 इज 1, अगेन 4 माइनस 4, 4 माइनस 4, 0 आएगा क्योंकि सेम नंबर कट हो रहे तो कुछ भी बचता नहीं है। अब सब्ट्रैक्ट वर्टिकली, वर्टिकली सब्ट्रैक्ट करेंगे, 6 माइनस 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, मैंने 6 लाइन्स ड्रॉ की, अब उसमें से कितने कट कर लें, 4, 1, 2, 3 एंड 4, सो द आंसर इज 2, 2 लाइन्स बची, इतनी यहाँ पे 2 लाइन्स बची है 6 लाइन में से। नाउ 9 माइनस 6, अगेन वी विल ड्रॉ द लाइन्स, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 एंड 9, सो वी विल कट 6 लाइन्स, हाउ मेनी लाइन्स वी हैव टू माइनस, हमें क्या करना है 6, तो 6 लाइन्स कट करनी है, 1, 2, 3, 4, 5 एंड 6, नाइन में से 6 कट करना था इसलिए मैंने 6 लाइंस कट की, तो बाकी कितनी बची, 3 लाइंस, सो 3 इज द आंसर। हाँ 8 माइनस 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 एंड 8, अब 6 कट करना है, ये टोटल लाइंस मैंने 8 ड्रॉ की है उसमें से 1, 2, 3, 4, 5 एंड 6, सो हाउ मेनी लाइंस आर रिमेनिंग, 2, सो आंसर इज 2, 7 माइनस 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6 एंड 7, वी हैव टू कट 3, सो वी विल कट 3 लाइंस, 1, 2 एंड 3, 1, 2, 3 एंड 4, सो 4 इज द आंसर। देन 7 माइनस 0, 7 माइनस 0 यानी 0 का कोई वैल्यू नहीं इसलिए आपको लिखना है 7, 5 माइनस 2, अगेन वी विल ड्रॉ 5, 1, 2, 3, 4 एंड 5, 5 लाइंस माइनस 2, 5 लाइंस मैंने की उसमें से 2 लाइंस कट की तो बाकी कितनी बचेगी, 1, 2 एंड 3, सो द आंसर इज 3, 4 माइनस 1, 4 माइनस 1 मैंने पहले आपको समझाया था किसी भी नंबर से हम माइनस 1 करते हैं तो उसका बिफोर नंबर आता है, क्या आता है बिफोर नंबर, फिर भी मैं करके दिखा रही हूँ, 1, 2, 3, 4 उसमें से कट किया तो 1, 2, 3, 3 आंसर हुआ। 8 माइनस 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, इसमें से हमें 4 कट करना है, 1, 2, 3 एंड 4, 1, 2, 3, 4 लाइन्स आर रिमेनिंग, सो द आंसर इज 4। आज आपको इतना रिविज़न में प्रैक्टिस करना है, इस तरह से नंबर्स अलग अलग लिख के भी आप प्रैक्टिस करोगे, ओके, फिर नेक्स्ट रिविज़न मैं कल दूंगी आपको, ओके, गुड बाय।